हेलो गाइस, आज मैं गया था मयूर विहार मेरी मम्मी को दिवाली की शॉपिंग कराने। फिर ये हाफ फ्राइडे गया था मैं। हाफ फ्राइडे पे पहले मंचूरियन और नूडल्स लिए थे। ये तो काफ़ी टेस्टी थे, सच में काफ़ी टेस्टी थे। मज़ा आ गया था ये खा के। मेरी मम्मी को भी अच्छा लगा था। फिर ये वाइट सॉस, ये मखनी सॉस पास्ता मंगाया था, ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं था और इन्होंने काफ़ी लेट कर दिया था। 1 से 1.5 घंटा मैं यहाँ पे बैठा हूँ खाली ये 2 आइटम्स के लिए। और इनका ब्लू लगून तो सच में बहुत ख़राब था। ये दोनों आइटम मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया।